नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर राहुल जैन ट्रू मीडिया के वैलेंटाइन डे स्पेशल कार्यक्रम में आपका स्वागत करता हूं। इसमें आज प्यार, मोहब्बत, इश्क के स्पेशल और दुनिया भर के कोने कोने से बुलाए हुए कवि शायर यहाँ पर आए हुए हैं। तो चलिए सबसे पहले स्वागत करते हैं श्री आर्य कुमार विक्रमादित्य जी का। तो जिनका प्यार काफ़ी पुराना हो चुका, तो वो कैसे याद करते हैं उसको दो लाइन में कि यहाँ बज़्म जिंदा है और हर नज़्म जिंदा है। यहाँ बज़्म जिंदा है और हर नज़्म जिंदा है खुश कहीं तू और यहाँ वो वक्त जिंदा है खुश कहीं तू और यहाँ वो वक्त जिंदा है। मासूम नज़ाकत की, तेरे मासूम नज़ाकत की आज भी है चर्चा यहाँ। तेरे मासूम नज़ाकत की आज भी है चर्चा यहाँ। तेरी नज़र को आज तलक एक शख्स जिंदा है, तेरी नज़र को आज तलक एक शख्स जिंदा है। अब मैं लिए चलता हूँ कि आजकल के जो वैलेंटाइन है वो किस तरीके से प्रपोज करेंगे, किस तरीके से अपने वैलेंटाइन को मनाएंगे। थोड़ा सा हम लोग भी, सारे लोग उस उम्र में चलें और मैं उस तरफ आपको लिए चलता हूँ कैसे, और इसको साहित्यिक दृष्टिकोण से किस तरीके से प्रपोज करते हैं। ये देखिए, तू निर्झरनी कल कल छल छल है, तू निर्झरनी कल कल छल छल है, मैं प्यासा सावन लगता हूँ। तू निर्झरनी कल कल छल छल है, मैं प्यासा सावन लगता हूँ। इस प्यासे दिल की प्यास बुझा, मैं तुझसे मोहब्बत करता हूँ, मैं तुझसे मोहब्बत करता हूँ। तू लैला जैसी दिखती है, तू लैला जैसी दिखती है, मैं मजनू दीवाना लगता हूँ। तू लैला जैसी दिखती है, मैं मजनू दीवाना लगता हूँ। मैं इश्क में पागल हो जाऊँ कि तुमसे मोहब्बत करता हूँ, मैं तुझसे मोहब्बत करता हूँ। तेरे नैन कटारी हैं लेकिन, तेरे नैन कटारी है लेकिन मैं काजल सा लगता हूँ। तेरे नैन कटारी है लेकिन मैं काजल सा लगता हूँ। इस नैनन में ही बस जाऊँ, मैं तुझसे मोहब्बत करता हूँ, मैं तुझसे मोहब्बत करता हूँ। धन्यवाद। और इसके आगे फिर देखें, तू जलकण सी निर्मल काया, बारिश के बाद की बूंदों की चर्चा है। तू जलकण सी निर्मल काया, मैं सूर्य किरण सा लगता हूँ। तू जलकण सी निर्मल काया, मैं सूर्य किरण सा लगता हूँ। तुझको चल सतरंगी बना दूँ कि तुमसे मोहब्बत करता हूँ, मैं तुझसे मोहब्बत करता हूँ। तू सुर लगती है गीतों का, गीत सारा उन्हीं के लिए है आज। तू सुर लगती है गीतों का, मैं गीत तुम्हारा लगता हूँ। तू सुर लगती मेरे गीतों का, मैं गीत तुम्हारा लगता हूँ। आ घुल मिल कर संगीत बने, मैं तुझसे मोहब्बत करता हूँ, मैं तुझसे मोहब्बत करता हूँ। तू रस फूलों की खुशबू वाली जगह पे पहुँचना है। तू रस फूलों की खुशबू वाली, तुझे देख भ्रमर बन उड़ता हूँ। तू रस फूलों की खुशबू वाली, तुझे देख भ्रमर बन उड़ता हूँ। आ मुझको अमृत पान करा, मैं तुझसे मोहब्बत करता हूँ, मैं तुझसे मोहब्बत करता हूँ। बस एक और, तुम तन की हो मेरी सांस प्रिय, फाइनल हो रहा है। तुम तन की हो मेरी सांस प्रिय, मैं दिल की धड़कन लगता हूँ। तुम तन की हो मेरी सांस प्रिय, मैं दिल की धड़कन लगता हूँ। तू मुझसे मोहब्बत करती है, मैं तुझसे मोहब्बत करता हूँ, मैं तुझसे मोहब्बत करता हूँ, मैं तुझसे मोहब्बत करता हूँ। बहुत बहुत धन्यवाद आपसे। मैं तुमसे मोहब्बत करता हूं, बहुत ही प्यारा गीत हमारे आर्य कुमार विक्रमादित्य जी ने सुनाया। एक बार जोरदार तालियां आर्य कुमार विक्रमादित्य।